देखिए, किसी आकस्मिकता से निपटने के लिए हम लोगों ने कई तरह की स्कीम बनाई है। रेड, येलो, ग्रीन स्कीम्स है। उसमें रेड स्कीम आज लागू की गई थी पूरे कोतवाली क्षेत्र में कि ये मान के कि दंगा हो गया है और सबको अपने अपने पॉइंट्स पे पहुंच के क्या क्या कार्रवाइयाँ करनी है। उसमें हमारे एम्बुलेंसेज भी थी, फायर सर्विसेज थी, पुलिस के क्यूआरटीज़ भी थी, कमांडोज भी थे। सभी पहुंच के अपने ड्यूटी पॉइंट्स को देखे हैं और सभी ने रिहर्सल किया। उस एरिया से फेमिलाइज हुए कि कौन कौन शरारती तत्व रह रहे हैं, कौन से ऐसे क्रिमिनल एलिमेंट हैं जो किसी भी समय हमें उपद्रव कारित करके शांति बाधा कर सकते हैं। ऐसे लोगों के चिन्हित भी किया गया है। किस रूट टॉप पे हमारी ड्यूटी लगनी है उसको भी चिन्हित किया गया है। सभी अधिकारीगण अपने अपने पॉइंट्स पर जाकर यहाँ रिहर्सल किया। इसका मकसद यही है कि लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग आए, लोगों का विश्वास बना रहे ताकि भयभीत न हो। जनपद में कानून व्यवस्था की स्थिति सामान्य रहे और आम नागरिकों को ये लगे कि प्रशासन और शासन पुलिस उनके साथ है, उनके सामने मौजूद है। उसको दृष्टिगत रखते हुए एक हम लोगों ने आज मॉक ड्रिल किया था। मॉक ड्रिल में जनता से अपील की कि शांति और सद्भाव बनाए रखें और जहाँ पे भी कहीं भी कोई ऐसी घटना नज़र आती है जिसमें कि पुलिस या प्रशासन को अवगत कराना चाहिए।